दोस्तों कई बार क्या होता है हमारे घर में जो टावर स्पीकर हैं या होम थिएटर हैं या कोई एम्पलीफायर है उसमें एक प्रॉब्लम आ जाती है। कई बार क्या हमिंग की आवाज़ या हमिंग की आवाज़ की या आवाज़ के साथ कई बार फर की आवाज़ या घूं की आवाज़ आनी स्टार्ट हो जाती है। तो उस केस में आपने इसको कभी भी आपने होम थिएटर को चलाना नहीं है। अगर होता क्या बेसिकली जो हमारी एम्पलीफायर स्टेज ये फॉल्ट बेसिकली एम्पलीफायर स्टेज का होता है। तो थोड़ा मैं दिखा दूं कि इस केस में आपने ज़्यादा टाइम चलाओगे तो हमारा ये ट्रांसफार्मर बेसिकली कई बार उड़ जाता है। जैसे हमारे पास ये टावर स्पीकर है तो इसमें पहले हमिंग की प्रॉब्लम आती थी। तो जैसे ही देखो ज़्यादा टाइम चलाओगे, देखो ज़्यादा टाइम चलने के बाद देखो ये हमिंग की आवाज़ आ रही थी, गूं की आवाज़ भी आ रही थी इसमें। तो उन्होंने क्या किया, कस्टमर ने ज़्यादा टाइम इसको चलाने के बाद जो ज़्यादा टाइम चलाने के बाद इसका जो शॉर्ट होने के कारण सारा लोड हमारा ट्रांसफार्मर पे पड़ता है। देखो जो हमारा इंटरनल ट्रांसफार्मर लगा हुआ है ये उड़ जाता है। एक स्टेज ऐसी आती है जब ये पूरा जो ट्रांसफार्मर का इसका सेकेंडरी पे जब लोड पड़ता है तो इसका प्राइमरी वाइंडिंग ये एक टाइम आता है बिल्कुल हीट हो जाता है, ट्रांसफार्मर उड़ जाता है। तो कभी भी आपके पास ऐसी प्रॉब्लम आए, ख़ास करके हमारे होम थिएटर में ख़ास करके जैसे इसमें देखो हमारे 20-30 आईसी उड़े हुए हैं। तो इस प्रॉब्लम को आपने कभी भी उसी केस में उसी टाइम बंद कर देना। अगर ज़्यादा टाइम इसको चलाते हो तो बेसिकली क्या होगा, कुछ स्टेज चलने के बाद हमारा जो अंदर इंटरनल ट्रांसफार्मर लगा हुआ वो उड़ जाता है। तो ये जो प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम को आती क्यों है बेसिकली थोड़ा बता दूं। ये प्रॉब्लम आने का एक कारण होता है कि हम लगातार इसको कम से कम जब ये 20-30 आला आईसी जो एम्पलीफायर स्टेज है इसको लगातार हम चलाते रहते हैं। इसको कम से कम 2 या 3 घंटे बाद इसको रेस्ट देना। अगर लगातार ये 5-7 घंटे चलेगा तो होता क्या है, ये हमारा जो आईसी है कई बार ये गर्म होके उड़ जाता है। उड़ने के कारण आप इसको बंद नहीं करोगे, थोड़ी टाइम के लिए बंद नहीं करोगे तो हमारा ट्रांसफार्मर भी उड़ जाएगा। क्योंकि ये जब भी आईसी उड़ेगा ये याद रखना उसी टाइम इसको बंद कर देना। ये तो मैंने सिर्फ होम थिएटर में बताया। कोई भी आपका होम थिएटर हो या एम्पलीफायर हो या कोई भी एम्पलीफायर स्टेज यानी जिसमें आईसी अलग अलग कंपनियों के लगे यूज़ करते हैं, तो उसमें कहीं भी आपने जब ये ऐसी प्रॉब्लम आए तो ज़्यादा टाइम इसको नहीं चलाना। तो ऐसी कंप्लीट वीडियो इसको रिपेयर करने की मैं डिस्क्रिप्शन में अपना लिंक दे रहा हूँ, इसी पे टच करोगे तो कंप्लीट वीडियो मेरी दे सकते हो कि हम होम थिएटर कैसे रिपेयर करना अगर ये प्रॉब्लम आए। ओके, थैंक यू दोस्तों, ये छोटी सी वीडियो थी तो ये होम थिएटर में जो प्रॉब्लम आती है।